वो ऐसा नहीं है कि मेरे को उससे वो क्या कि मैं पानी पूरी खाने अभी नहीं जा पाता तो मुझे वो बड़ा रिग्रेट करता, तो वैसा मेरा सिचुएशन नहीं है वो, मैं मेरे को एक्चुअली मजा और आता है कि और पानी पूरी और भी टेस्टी लगती और भी टेस्टी लगती है। एक और एक 11 वाली बात होती है, वो मेरे को सारा कार्तिक के साथ, सार्थिक के साथ वो पता चला। कल गया था ये अमर जूस सेंटर तो वहां पे मैं बैठ गया था, 3-4 लड़कों का ग्रुप आया था तो उन्होंने देख लिया तो दे स्टार्टेड सेइंग द डायलॉग्स एंड वो बोलने लगे कि आना तो पूरी तरह आना ही मत। व्हेनेवर वी आर इन लव वी विल ऑलवेज फाइंड समवन हु टेल्स अस हमारे जमाने का प्यार। सो वेलकम इम्तियाज, वेलकम कार्तिक ऑन स्क्रीन मिला। You guys are, I'm sure, busy promoting the movie and, you know, will be busy next few days. You know, when I had met you years, like five, six years back, you had discussed this, that Shah Rukh Khan inspires you a lot and he has his own journey. So how do you see that today, your journey in Bollywood? I really connect to Shah Rukh sir's journey. I think somewhere down the line, he's someone who's come from nowhere. He's been an absolute outsider who's made it and has really, really been there and created his own niche and audience and जिस तरीके से उन्होंने अब तक रूल किया है, मतलब इतने सालों से वो करते आ रहे हैं काम and still वो एक जो passion उनका है वो अभी भी उतना ही है और बढ़ता ही रहता दिखता है। I think that is something which inspires me personally, मतलब उनको देख के ऐसा लगता है कि हम कम काम कर रहे हैं, ऐसी फीलिंग आती है कि he doesn't, you know, he's every, मतलब जब भी आप उनको देखोगे he's working, he's doing something, you know, and he's thinking about films, he's thinking about this, that, तो वो एक relatability factor उनके साथ है, and he's one superstar I really feel who you feel is still approachable, you know, वो कुछ उनके पास एक अपना एक aura है, लेकिन you still feel like talking to him, you still feel like उनसे आप बात कर सकते हो और एकदम casually उनसे कुछ भी बात कर सकते हैं। He is very very gifted in and that. And I think way. Sir has worked with him. So also evolved. Yeah. Talking specifically about Shah Rukh now, that is, he's very, as a human being, he scores very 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 high. And I really had a great time and great learning being with him and working with him. And he's very accepting. Also because, as you were saying, he came from outside, and so have we. But I ultimately, coming to the question that you were asking, I feel that from what I have seen, this is my personal experience, that I have never faced any problem. If there were barricades stopping me, there's no reason for me to have been here. I mean, at making movies, you know, I've made 8 films. This has not been a question. On the other hand, I've found, and you know, I've worked with film families. I mean, why would a Sunny Deol hire me? Why would, you know, all these people hire me to make movies? This industry recognizes talent, ultimately, no matter what they say, no matter who they party with. Ultimately, they recognize talent and they go to it because they feel that, you know, some people are passionate about making the film good, some people are passionate about making the film successful, you know, but for any reason, they don't ignore talent, I feel. So Karthik, while we are talking about Veer and Raghu, Bollywood is of course known for romance, but there is a certain Imtiaz Ali style of romance, or unke style ka pyar. How do you see that in your career? Actually, in my career, I feel ki there's no better film to do and a better filmmaker to work with on in a romantic film. Just I think romance. वर्ड ही एक्चुअली यहाँ पे इम्तियाज अली सर से जो स्टोरीज होती है, आई रियली फील कि सर से बेहतर रोमांटिक फिल्म्स आई डोंट थिंक सो कि कोई और बना सकता है। एंड इम्तियाज, यू नो, कार्तिक, वीर एंड रघु, सो व्हाट वुड यू से अबाउट कार्तिक एज एन एक्टर? See, firstly, नहीं मैं तारीफ करूंगा ही नहीं यार, आप एम्बैरेस मत हो, ऐसा प्लीज कर दो, एम्बैरेस हो लूंगा। सो द थिंग अबाउट कार्तिक व्हिच इज एक्स्ट्राऑर्डिनरी
is that he's got an emotional intelligence, stroke relatability, stroke interest in people. Actually, it all comes from the from interest. In original Latin, it is said that talent and interest has the same words, common word. आपको जिस चीज में इंटरेस्ट होता है आप उसमें टैलेंटेड होते हो. ही इज बीन इन डिफरेंट पार्ट्स ऑफ दिस कंट्री. ही इज लिव्ड इन स्मॉल टाउन, बिग टाउन, ओल्ड सिटी, न्यू सिटी. ही इज डिफरेंट काइंड्स ऑफ हाउसेस एंड इंजीनियरिंग कॉलेज. सारी जो एक्सपीरियंस और अलग अलग लोगों से मिलने का जो एक उस बहुत लोग उससे गुजरते हैं बट उनके बॉडी में नहीं, मतलब वो कुछ ले नहीं पाते हैं उस सिचुएशन से. बट इसने ज़रूर वो सारी चीज़ों के सारे लोग अभी इसके साथ हैं. ही इज़ अ वेरी इंटेलिजेंट ह्यूमन बींग. He worked a lot. He's got a certain rhythm as an actor. Now this is a slightly technical, but he's got a certain rhythm, and which is innate and unique to him. So वो rhythm, but इन्होंने break किया था इसमें. With for Veer. For Veer. And he is extremely hardworking, and I think he's extremely supportive as an actor to a co-actor. Like I remember the Sara and like the Veer Zoe scenes or the scenes with anybody with his who acted as his mother, father, or Arushi, extremely helpful, extremely helpful, so helpful that even if like he is completely equally doing his part when the other person is, and I'd seen this in Shah Rukh, absolutely, completely, both of them dedicated, and that is because. There's no other way. How can you act fakely or something? I understand them and I really encourage this in actors, but he came with it already. So it's an amazing time that I had working with him. I learned a lot from him. And you know, the fact is that, firstly, you've got to submit. You've got to submit to the extent that he has in order to make true progress. He really submitted. He just mentioned about you being supportive with your co-stars and all, but especially when it comes to Sara, you have a very great chemistry with her on screen and off screen. Yeah. And people are very excited to watch you. I loved working with Sara. I mean, it's been really, matlab jab se hum log ne yahan kaam karna chalu kiya and we started working in Love Aajkal. Actually, before Love Aajkal also, we were supposed to do something. उसकी वाइब बहुत अच्छी है सारा की. यू नो दिस एनर्जी दैट शी ब्रिंग्स इन एंड यू एंड वो बहुत ज़्यादा ऐसी एनर्जी लेकर आती है कि यू ऑल्सो आप खुद भी एनर्जेटिक हो जाते हो उसके साथ. यू नो यू हैव दैट सॉर्ट ऑफ वो कभी भी कुछ भी कर रही होती है, कुछ भी बोल रही होती है. सो यू टेंड टू इन्जॉय दैट एंड उस मोमेंट में जब आप फिर और वो वर्क स्पेस पे भी जब होता है तो you like it, you enjoy it, so and you want to be there. It's very interesting, like when they used to come and sit over here and read, I used to look at them because I knew that I'd be seeing them in the film finally. But as he baithe hote the aur baat kar rahe hote the to aapas mein jis tarah se wo baatein karte the na, that time they didn't know each other very well. I think actually they might have met somewhere socially, but aisa zyada nahi tha. To bada interesting lagta tha because again I said she's got a different rhythm from him. So anyway, actually हम दोनों बहुत ही अलग पर्सनालिटीज हैं एंड एक और एक 11 वाली बात होती है वो मेरे को सारा सार्तिक के साथ वो पता चला. यू नो इट वाज इट स्टार्टेड हैपनिंग बिफोर द फिल्म इवन वेंट ऑन फ्लोर बिफोर वी न्यू ईच अदर. पीपल वर एक्चुअली एक्साइटेड एंड आर एक्साइटेड. सो आई थिंक इट इज नेवर हैपेंड बिफोर. सो ये बहुत एक्साइटिंग फेज है एंड इट्स समथिंग वी आर ऑल्सो एक्सपीरियंसिंग. मैंने पहले भी ऐसे बोला था कि मैं खुद देखना चाहता हूँ हम दोनों को ऑन स्क्रीन. दे लुक गुड टुगेदर, यू नो दे आर वेरी वेरी गुड टुगेदर. सो दैट इज व्हाट इज एंजॉयबल आई गेस एंड चाहे वो ऑफ स्क्रीन हो ऑन स्क्रीन हो हम लोग के एक आपस का रेपो बहुत इंटरेस्टिंग है. And yesterday I spoke to Imtiaz and I asked him about expectations. I got my answer there. But I would like to ask you, the expectations from Love Aajkal is very high. How do you see that? I think expectations जब high हो जाती है तो और वो live up to the expectations वाली situation जो होती है उसमें थोड़ा सा एक nervousness आ जाती है. Because उसमें कितना भी आप करो वो ऐसा लगता है कहीं कम तो नहीं किया है. जब एकदम मैं इससे पहले हमेशा एक without expectations आया हूँ
कोई भी फिल्म के साथ. ये मेरी पहली फिल्म होगी जिसमें एक्चुअली बहुत सारे एक्सपेक्टेशंस है. सो आई डोंट नो कि कैसे क्या एक्सपेक्ट करूं, क्या रिएक्शन होने वाला है. बट आई एम एक्सपेक्टिंग अ लॉट. आई थिंक वी रियली डन अ फिल्म विच इज़ रिलेटेबल, विच टॉक्स अबाउट कल का लव एंड टॉक्स अबाउट आज का लव. एंड इट्स वो दोनों जो स्टोरी हैं जिस तरीके से कन्वर्ज होती हैं, जो भी इस फिल्म के अंदर होता है, वो बहुत रिलेटेबल तरीके से होता है. एक नॉस्टैल्जिया भी आएगा, जो 90s का नॉस्टैल्जिया है, जिसमें आपको लगेगा कि याद आएंगे वो दिन. तो आई थिंक कहीं ना कहीं जो एमलगेशन, जो मिक्सचर है ये दोनों वर्ल्ड का, वो बहुत इंटरेस्टिंग है. तो एक्सपेक्टेशंस हाई हैं दोनों सिचुएशन, दोनों वर्ल्ड से. मैं कल एक जगह पे था, मैं कहीं पे, मैं डिनर पे ना दोस्त के साथ कभी भी एक स्ट्रीट फूड खाने चला जाता था, तो और हम काफ़ी टाइम से जा रहे थे. तो मैं कल गया था ये अमर जूस सेंटर तो वहाँ पे मैं बैठ गया था अपने दोस्त के साथ खाने के लिए. वहाँ पे गुड़गांव से, गुरुग्राम से तीन चार लड़कों का ग्रुप आया था, और कुछ लड़कियाँ थी, तो वो सब लोग बैठे हुए थे. तो उन्होंने देख लिया, तो दे स्टार्टेड saying the dialogues and वो बोलने लगे कि आना तो पूरी तरह आना, आना ही मत. So you know, वो एक जब एक ऑडियंस में या सब में वो ऐसे वो when they start mouthing your dialogues, वो फिल्म के डायलॉग्स, तो it you feel really कि हाँ थोड़ी expectations meet हो रही हैं, लोग relate कर पा रहे. So I really hope कि फिल्म के बाद भी और ज़्यादा होता रहे. When you are mentioning this Amar Juice Center and all, you are still like a people's person. When you know fans come running to you, or you are at a mall promoting a movie and there is this जी. huge crowd. हाँ. So how do you see that? I purposely do it. काफी time लग गया कि मेरा नाम लोगों को पता चले कि मैं कार्तिक आर्यन हूँ, and you know that kind of a situation. तो अब जब वो होता है, सो आई डोंट वांट टू मिस आउट ऑन एनीथिंग. पाव भाजी सेंटर में खाने चला जाता हूँ, या फिर मेरे को बाइक चलाना अच्छा लगता है तो बाइक से घूमता रहता हूँ. बट लोगों से इंटरेक्ट करने में मुझे मज़ा आता है, उनके साथ फोटो खिंचवाने में मज़ा आता है. आई लव एक्टिंग, वो पैशन है मेरा. साथ साथ आई लव इंटरेक्टिंग विद फैंस. आई रियली इन्जॉय इट. मेरे को वो एक दोनों ही चीज़ों में मज़ा आता है. वो ऐसा नहीं है कि मेरे को उससे वो क्या कि मैं पानी पूरी खाने अभी नहीं जाता था, मुझे वो बड़ा रिग्रेट करता हूँ, वैसा मेरा सिचुएशन नहीं है. वो मेरे को एक्चुअली मज़ा और आता है कि और पानी पूरी और भी टेस्टी लगती और भी टेस्टी लगती है. So and he has a certain level of you know popularity. How do you think you know that helps any movie, not just direct restricted to Love Aajkal, but overall when a celebrity brings a certain popularity, how do you think that helps? It of course affects the market of the film. You know, like he's so popular, there are so many people that want to watch his films. That and this is like I feel that he also brings in a certain interest in a certain audience. Which perhaps is not seeing my films. Like they are not coming from my earlier films. They are coming in because of Kartik. And so I'm interested to see how they react, you know. So firstly that. I have seen his popularity increase in the shoot of the film. He's actually seen it. Yeah. So we went one day, we met in Delhi before the shoot. And I said, yeah, mere ko khana khane jana hai. तो चलते हैं, लेट्स गो टू आंध्रा भवन कैंटीन. मुझे लगा था कि हम कोई फाइव स्टार जाएंगे कहीं पे जाएंगे, लेट्स गो हैव लंच और दिल्ली में. और सर ने बोला कि आप जाओगे यहाँ पे, मैं ले जाऊँ. मैंने कहा हाँ सर, कहीं पे भी ले जाओ, क्या है. देन सर आप सो मैं हम लोग कैंटीन में गए तो आंध्रा भवन तो वहाँ थोड़ी सी खलबली मच गई वहाँ पे. तो मुझे आइडिया था ये बहुत पॉपुलर है, बट इतना भी पॉपुलर है ये आइडिया नहीं था. नहीं अच्छा सही, ये ऐसा सीन था कि सर वहाँ पे लेके गए, और वो कैंटीन में भी मतलब एक तो सर का जो ये बालों का एकदम हेयर स्टाइल है वो एकदम यूनिक है, तो सब ऑलरेडी और इम्तियाज सर आ रहे हैं वहाँ पे. तो मैं और ये सर और मैं वहाँ पे जा रहे हैं, और वो लाइन लगती है वहाँ पे कैंटीन में. तो कैंटीन में लाइन लगती है जिसमें कूपन लेना होता है, ये खाना है तो उसका कूपन ये. तो पहले तो बोला कि यहाँ चलते हैं, हाँ चलते हैं. वहाँ पहुँचे, अंदर घुसे, तो लाइन में लगते हैं. तो यहाँ पे आगे पांच लोग, पीछे चार लोग,
तो वो ऑलरेडी आपस में खुशफुस खुशफुस कर रहे हैं कि ये दोनों खड़े लाइन पे ये हो रहा है. लाइन में हम लोग कुछ 100 रुपये 150 रुपये. मैंने कहा सर मेरे पास तो नहीं है. सर ने निकाल के दिए. वो हम एक शेयरिंग शायद से टेबल थी उसमें और भी लोग हैं उसमें. हाँ वो टेबल भी हम लोग ने शेयरिंग टेबल पे बैठे तो सर ने कोई कोई चीज़ नहीं छोड़ी. तो हम दोनों वहाँ शेयरिंग टेबल पे बैठे आमने सामने और यहाँ पे चालू हो गया सबका फोटो खींचना. एक एक करके इतना वो पूरा भीड़ बन गया. और फिर इस सब के बाद सर बोले कि सर कहीं और खाए यहाँ पे. यहाँ पे प्लेट्स रखे हैं दोनों की. फिर सर ने रियलाइज किया कि हम यहाँ नहीं खाते. मैंने बोला चलो यार ठीक हीरो लिया. सर बेसिकली चेक कर रहे थे कास्टिंग सही की है कि नहीं उस टाइम. बट सुपर्ब था. मतलब ये एक्सपीरियंसेस बहुत सुपर्ब रहे. इनफैक्ट हम लोग का लास्ट डे सांगला में वी वर शूटिंग. एंड मुझे तो लगता है इन्होंने जान मूझ के पर्पसली सबसे इमोशनल सीक्वेंस लास्ट में रखा था. इट वॉज वन ऑफ द मोस्ट इमोशनल सीक्वेंस फिल्म का. तो वो ऑलमोस्ट लास्ट डे ऑफ शूट था हमारा. एंड तो आई कुडंट स्टॉप क्राइंग एंड हक करके सर को कि सर. और वो रोने का ही सीक्वेंस था. तो एक पॉइंट के बाद वो ऐसा हो गया था कि यू रिमेंबर ऑल द मोमेंट्स. यू रिमेंबर द होल जर्नी. And finally हम वहाँ पे स्टेज पे आ गए जहाँ पे हो गया है. So वो एक वो बहुत वैसे मोमेंट्स भी रहे. Tell us about the entire journey of love आजकल. सबसे इंटरेस्टिंग बात ये है कि मैं जब कार्तिक से मिला था, I had met him for another film. We never spoke about that recently. But then after that, when I started thinking more about that film, on its own, this whole conversation of अगर लव आजकल आज बनी होती तो कैसा होता और ये सब होने लगा. देन यू नो देयर वाज इट स्टार्टेड ग्रोइंग ऑन इट्स ओन लाइक अ डिजीज इन द सिस्टम एज वेल. एंड आई केप टॉकिंग केप टॉकिंग एंड देन वन डे व्हेन आई मेट हिम आई सेड डेट्स विट्स लॉक करेंगे ऐसा होगा. या आई हैव स्पोकन टू सारा. सारा इज ऑल्सो ऑन एंड ही इज ऑल्सो ऑन. वी आर ऑल गोइंग एंड मेकिंग दिस फिल्म. एंड देन एट सम पॉइंट ऑफ टाइम आई रियलाइज दैट एक्चुअली what I'm more excited about making at this point of time is Love Aajkal, because it had already become a story. And what I did is that I wrote a little bit, because that's when I get a confidence about how good it is. And I find him more suitable to this part than this film, at least now. The sensibilities of a younger generation with him and Sara, and people that like them, and people that are crazy about them now, at least in publicity, I'm seeing a different, it's a different generation, you know, that is coming in, and it's a new story I have. पहली बार सर ने फोन पे बात की थी और मैंने बात की थी और उसी में almost half narration हो गया था. एक story का sum up हो गया था पूरा कि this is the film I'm making and I was really excited and that's how. उसके बाद बहुत सारी meetings ऐसे होती रही और हम लोग करने वाले थे वो फिल्म. एंड सडनली लव आजकल का सर ने स्टोरी बताना चालू किया और धीरे धीरे अगली मीटिंग में थोड़ा और उसके बारे में विस्तार से बताया. तीसरी मीटिंग तक मुझे लग रहा था दूसरी फिल्म की बात ही नहीं हो रही, लव आजकल की ज्यादा बात हो रही है. That's how it was happening in my mind also. And I think हम लोग की बहुत उस टाइम वर्कशॉप्स में इनफैक्ट मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड था. पहली बात तो यही बात से कि मैं सर की फिल्म कर रहा था और इम्तियाज सर की फिल्म कर रहा था. Did you lose weight also for it, right? I had to lose weight for Raghu. Raghu, yes, for Raghu. क्योंकि उसमें उसमें एक पोर्शन है जिसमें मुझे स्कूल बॉय की उसकी जर्नी है जहाँ पे वो स्कूल बॉय भी होता है. तो वो बचपन से शुरू होता है एंड उसके लिए एक्चुअली बहुत तब मैं काफ़ी ज़्यादा डाइट पे चला गया था. बहुत इरिटेटिंग पार्ट होता है डाइट पे जाना. तो आई थिंक इनके सामने डाइट करना एक इरिटेटिंग पार्ट हो जाता है क्योंकि ये बहुत खा रहे होते हैं. और उदयपुर में कैसे हमारे जो दो कमरे थे ना उसके सामने एक बड़ी अच्छी सी बालकनी थी जिससे आप लेक पैलेस और लेक देखते थे. तो हम लोग दोनों बाहर आते थे. पीछे से मेरे कमरे में और मेरी इस बालकनी में खाने होते थे. दुनिया भर के लोग उदयपुर से घर में बना के ला रहे हैं. और इसका एक उस वक्त ना एक बड़ा विलन सा वो था ट्रेनर. कुछ नहीं खाना है. ये प्रिटेंड करता था कि हाँ मैं कुछ नहीं खा रहा हूँ. फिर वो पीछे से आता था कमरे में. सर दे दो यार कुछ खिला दो.
सर लेकिन इंटेंस मुझे करना था एक ऐसा कैरेक्टर एंड आई थिंक कहीं ना कहीं वीर और रघु ने वो मेरा एक ड्रीम फुलफिल किया. ऑलराइट, थैंक यू सो मच फॉर द लवली कन्वर्सेशन. थैंक्स अ लॉट एंड ऑल द बेस्ट फॉर योर मूवी. थैंक यू सो मच. थैंक यू सो मच. इफ यू लाइक द वीडियो प्लीज लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब टू लव आजकल ऑन 14th February बट ऑल्सो टू पिंक विला.